गैलेक्सी F23 5G, ये 20,000 रुपए से नीचे वाला स्मार्टफोन है जो आपको इस पतले से छोटे से बॉक्स में मिलता है। यस, स्लोली दोस्तों जो अडेप्टर्स हैं वो भी अब गायब हो रहे हैं। जी हाँ, ये है सैमसंग गैलेक्सी F23 5G। इसका आज अनबॉक्सिंग करने वाले हैं, देने वाले हैं आपको फर्स्ट इंप्रेशंस। जी हाँ, अडेप्टर नहीं है लेकिन कुछ बहुत इंटरेस्टिंग चीजें हैं इसके अंदर। यस, आई एम टेलिंग यू, आपको पता चल जाएगा। सबसे पहले